अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, उम्मीद करना वाला सो खैरियत न लसो। मैं सोना मेज़बान आकाशी इस टाइम तक की जो अपना यूट्यूब चैनल पेट लवर्स डडियाल जी नाज़रीन, आज मेरे संग अपने जेरे बजीज हैं ऑस्ट्रेलियन पैरोट्स आखने निक्के तोते भी आई सकने हमारे पास। उन्होंने सेट अपने मुकम्मल वीडियो चेक करा सा माशाल्लाह बड़े खूबसूरत अच्छे परिंदे ना दीदार अच्छी खिदमत पेश हो सी। सब तो पहले है कि जरा है उड़ी तो ऊपर गया हुआ। चल पुत्र सामने आ जा आ जा आ जा। जी ये है मेरा अपना ज़ाती जोड़ा जिसे मैं अपने पिंजरे का किंग आखी सकना वा ब्रिलियंट जोड़ा। तो इस तो बाद ये गैस नहीं चलनी पी है ब्रीड जो पाल रहे बैठे हुए ना इसने ब्रीडर के नाल ही को जोड़ा है जरा बाजार तो मैं खरीदा सी माशाल्लाह बड़ा खूबसूरत जोड़ा है। इन्हें खुराक के रखी हुई है बिल्कुल नॉर्मल जी। मैं उसे बाना चेक कराना बाजरा जिस आने ना कि बनती बनता ही खुराक लभ रही है वो बो ये करो वो करो इधर उधर कोई चीज़ नहीं। शॉर्ट जी गल है बाजरा इन्होंने खुराक ली मैन है। उस तो बाद दूसरी नाल चीज़ में रखी हुई है उसे नाल चेक कराई नवा रोटी राती भी कोई ना या लगभग 2 घंटे इजीली ने रखो होता है। रोटी भी सिजी जानी है ये जो सिजी हुआ तो साने की पाई रो। दूसरी तीसरी चीज़ आई जानी है ग्रीन फूड जिससे कि वो मैं तुम कोने नजर चना सी सब्ज़ जी घास वगैरह रखी हुई है ये खाई किन्ने। इस तो अलावा हट के कोई चीज़ नहीं है जी मैंने गीत देना हुआ या इस चीज़ से शो करना हुआ। मटकियाँ 3 लाइयां 2 बारन 1 पिंजरे जिससे जो मर्जी आबाद निधर पिंजरे अंदर अपनी ब्रीड कर सकना है। तो माशाल्लाह तक किस सकने हो हमारी ब्रीड माशाल्लाह आई है माशाल्लाह बहुत ही खूबसूरत है। तो इस बारी फिर दोबारा जरा पहला जो किंग जो उसने दसिया सी इस अंडे दिते हुए माशाल्लाह इस बारी 9 अंडे दिते हुए इस ऑस्ट्रेलियन बजीज जी लेडीज़ है इस 9 अंडे दिते हुए। तो ये नाम है मेल ये मेरा जोड़ा है जरा सामने सा तक की लियो माशाल्लाह इस बार 9 अंडे 9 जून अगर ख़राब ही हुए तो 1-2 ही उसमें बाकी माशाल्लाह ब्रीड से ज़रूर चेक कर वीडियो चंगी लगी है लाइक करें चैनल की ज़रूर सब्सक्राइब करें। अल्लाह हाफिज़।